आज है 18 जून 2026 और बस यहाँ पे हम अपना काम कर रहे थे। बड़े दिन के बाद मेरे घर पे गैस आया था क्योंकि गैस सिलेंडर ख़त्म हो गया था और हमको ये बत्ती वाला स्टोव अपनी चचे सास से मांग के खाना बनाना पड़ रहा था। तो बहुत दिन से हमको तकलीफ़ हो रहा था क्योंकि मेरे हस्बैंड घर पे थे भी नहीं और वो बाहर गए हुए थे। और जब वो आए तो वही ला कर के दिए। बुक हम करवा लिए थे लेकिन गैस सिलेंडर हमको मिल नहीं रहा था और गैस सिलेंडर के ऑफ़िस में जा कर के लाइन लगा कर के उसके बाद सिलेंडर कहीं और से लेना हो रहा है। अभी बड़ा मतलब जब से गवर्नमेंट चेंज हुआ है ना तो थोड़ा घर पे भी थोड़ा सा दिक्कत आ रहा है। नहीं तो हम लोग को घर पे चल के सिलेंडर मिल जाता था, हम लोग को टेंशन नहीं रहता था, मेरे पास स्टॉक में रहता था। पहली बार ऐसे मेरे साथ हुआ है कि हम बत्ती वाला स्टोव में बनाए हैं क्योंकि हम अपने घर से थोड़ा हट के दूसरी जगह रहते हैं। वहाँ पे मेरा सब ससुराल में सब थे तो कभी अगर गैस ख़त्म भी हो जाता था तो किसी भी के भी घर पे जा कर के हम खाना बना लेते थे, तो हमको दिक्कत नहीं होता था। तो आज वही हुआ है कि बस मेरा गैस सिलेंडर आ गया। तो अब हस्बैंड भी आ गए। चिकन हम ख़रीद के लेके आ गए थे अम्मी की दुकान से। तो ये चिकन मेरा रखा हुआ था लेकिन हम बनाए नहीं थे, तो हम सोचे चलो आज बना लेते हैं। तो हमको बस जैसे ही समझ में आया वैसे बना लिए हैं और चिकन को पूरा अच्छे से वॉश करके उसको मैरिनेट कर लिए हैं। मैरिनेट में हम दही दिए हैं, मिर्चा पाउडर, धनिया, ज़ीरा पाउडर, गरम मसाला पाउडर, थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर, ये सब दे करके नमक दे करके हम उसको रखे हैं मैरिनेशन में। और यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स है और पोस्ता दाना है, उसको हम भिगो करके रख दिए थे। ये देखिए चिकन को हम बहुत अच्छे से मैरिनेट करके रख दिए हैं, सारा मसाला वगैरह मिला करके, पाउडर मसाला, जिससे अच्छे से चिकन पूरा मैरिनेट हो जाएगा। प्याज को हमको पीसने का मन नहीं था तो हम सोचे ऐसे ही चढ़ा देते, गल जाएगा। तो यहाँ पे मेरा चाप हम फ्राई किए थे ना तो उसका तेल बचा हुआ था, तो वही वाला तेल में हम प्याज को लाल कर रहे हैं, जिसकी वजह से थोड़ा सा देखिए फेना फेना तेल में आ रहा है। बस यही घर का जो काम है ये भी करना है। मुहर्रम का भी चाँद निकल गया है तो हम लोग को बस घर पे पढ़ाई लिखाई ये सब कुछ भी करना है। और अम्मी की दुकान में भी जो टेंशन चल रहा है वो तो चल ही रहा है। बस अम्मी समझे और उनका बेटा समझे, हम कुछ नहीं बोल सकते, हमसे बड़े हैं। हम तो बात बहुत किए, आप लोग से भी शेयर कर दिए। मेरे भाई का शॉर्ट वीडियो भी आप लोग देखे होंगे। हम अपना भैया को बोले भी कि जो लोग ऐसे ऐसे बात बोल रहा है कि पैसे के लिए गिर गई है या मटन चिकन फ्रूट खाई है, पिल्ला है, ये सब के लिए आप क्या जवाब देना चाहते हैं। तो भैया जो बोले वो शॉर्ट वीडियो में है, आप लोग जा कर के देख सकते हैं। बस यही भाई है जो हमको कभी हमको हाथ उठा करके मारा नहीं है, क्योंकि ये भाई से हम बहुत ज़्यादा क्लोज़ रहते थे हमेशा से। आज भी हम अपने भाई से क्लोज़ ही रहते हैं। भले मेरा भाई थोड़ा झगड़ा झमेला कुछ भी किया है अम्मी के साथ, अम्मी समझेंगी और वो समझेंगी, मेरा मैटर नहीं है। हम अपने भाई से पूछ सकते हैं, उससे ज़्यादा हम कुछ नहीं बोल सकते। हाँ, सेकंड जनरेशन अगर हम मेरे ऊपर आवाज़ उठाएगा तो हम आवाज़ 100% उठाएंगे, ये मेरा राइट है, ठीक है। और मेरी अम्मी समझे और उनका बेटा समझे अम्मी को। यहाँ पे बस हम चिकन बना रहे थे तो हम मेरा ना हस्बैंड का बड़ा भाई का बेटा 15 साल या 12-13 साल बाद शायद आ रहा है, हांगकांग से आ गया है। शादी में भी वो था लेकिन हम उसको बुला नहीं पा रहे। फ़ोन में उससे बात की, मतलब मेरा भतीजा लगता है, हम उसकी चच्ची लगते हैं, छोटी माँ। तो हम उसको बोले कि बेटा तुम्हारे लिए हम कुछ बना करके नहीं, ना तुमको बुला पा रहे हैं ना कुछ, हम बहुत टेंशन में अभी चल रहे हैं अम्मी की वजह से। बोले चच्ची कोई बात नहीं है, घर में यहाँ पे रहने से तो कुछ भी आ करके खा लेते। तो हम वही बोले कि बाबू तुमको भी कुछ भी बना करके भेज देंगे तो तुम खा लोगे। तो बोले ठीक है चच्ची, या तो आप भेज दीजिएगा या तो फिर हम आ करके खा लेंगे। तो बस वही हम यहाँ पे चिकन बना रहे हैं, रात में बना लेंगे पराठा, दोपहर में हो जाएगा खुश्का चावल। तो यही हम लोग का लाइफ है, यही हम कर रहे हैं। हाँ, मेरी अम्मी के साथ जो हो रहा है उसके लिए भी हम आपको बोलना चाह रहे हैं। बस मेरी अम्मी के लिए दुआ करिए। मेरी अम्मी थोड़ा सा मतलब तकलीफ़ से अभी गुज़र रही हैं, बस हम लोग सब्र किए हैं, उससे ज़्यादा और कुछ नहीं बोलेंगे। हाँ, हमको दुकान भी जाना है और हम दुकान जाते हैं डेली, तो हमको जा कर के वहाँ बैठना पड़ता है, क्या हो रहा है नहीं हो रहा है हमको देखना पड़ता है। कोई भी बाहर का आदमी आके दुकान में कुछ भी उल्टा फुल्टा हरकत करेगा तो हम आवाज़ उठा सकते हैं, तो इसी की वजह से हमको जाना पड़ता है दुकान में, ठीक है। तो यहाँ पे बस मेरा काम जल्दी से हो जाए और मेरा बेडशीट का भी सारा मतलब बेड का भी पूरा काम वैसे ही फैला हुआ है तो उसको भी करना है, कपड़ा भी वॉश कर रहे हैं, बस साथ में सब कुछ एक साथ ही कर रहे हैं। और गरम इतना हो रहा है कि आपको क्या बोले, खड़े नहीं हो पाएंगे किचन में, इतना ज़्यादा गरम हो रहा है, समझ रहे ना। तो सब कुछ लेकर के चलना पड़ रहा है। खैर कोई बात नहीं है, बस लाइफ है, चल रहे हैं।
और बस यहाँ पे हम चिकन भी चढ़ा दिए हैं, चावल को भी वॉश करना है हमको, तो वो भी हम साथ साथ करके उसको भी सब कुछ रेडी करेंगे। और चावल को वॉश कर पहले भिगो करके 1-2 पानी धो करके हम रख दिए थे, उसके बाद वापस से भी हमको बनाना है तो चावल का खुशका, तो हम 1 पानी और अच्छे से वॉश कर लिए, ताकि अच्छे से, जब तक हम ज़्यादा पानी से चावल को वॉश नहीं करते हैं ना तो मेरा मन नहीं भरता है। 1 पानी 2 पानी में बिल्कुल भी मेरा मन नहीं भरता है। और यहाँ पे बस हम चढ़ा देंगे खुशका चावल, लेकिन हम बना रहे हैं कुकर में ताकि गैस ज़्यादा वेस्ट ना हो। गैस का तकलीफ़ इस बार जो हम उठाए हैं ना गैस सिलेंडर का, बाप रे बाप, हम कभी नहीं उठाए। चाय पीने में हमको तकलीफ़ हो रहा है और ये बत्ती वाला स्टोव जलाने में भी हमको तकलीफ़ हो रहा है बहुत ज़्यादा। तो बस ये आज बत्ती वाला स्टोव से हम थोड़ा निजात पाए हैं, तो हम यहाँ पे, क्योंकि बत्ती वाला स्टोव के साथ हम रेसिपी तो आप लोग से शेयर नहीं कर सक रहे थे, हमको समझ में नहीं आ रहा था हम कैसे करें, हमको बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा था, इतना स्लो चल रहा था ना, क्या बोले। बस यही है। यहाँ पे देखिए खुशका चावल में वही खड़ा गरम मसाला डाले हैं, तेज़पत्ता डाले हैं, देसी घी डालने के बाद ये सारा गरम मसाला डाल दिए हैं। सिया ज़ीरा हमको नहीं मिल रहा था तो हम छोड़ दिए, और बस इसको अच्छे से हमको भून लेना है घी में चावल को, ताकि चावल में थोड़ा सा सौंधापन आ जाए। और वैसे ये घर का बेसिक, मतलब कोई बिरयानी वाला चावल नहीं है, जो घर पे हम बनाते हैं वही वाला चावल है, तो कुकर में हम बना लेंगे, जल्दी से हो जाता है, बस यही है। नहीं तो मेरा आदत था कि हम इस पे बनाते थे हड़िया में, और अभी जब से गैस सिलेंडर का प्रॉब्लम आया है ना, तब से हम क्या करें, चावल को कुकर में ही बना ले रहे हैं। बहुत ज़्यादा गर्म हो रहा है, बहुत ज़्यादा, कोलकाता में इस बार बहुत ज़्यादा गर्म है। और यहाँ पे हम चिकन भी देखते जा रहे हैं, साइड साइड से अच्छे से उसको चला दे रहे हैं, और उसको गल जाएगा तो फिर उसके बाद हमको जो हम ड्राई फ्रूट और पोस्ता दाना पीस करके अलग से रखे हैं वो हम लास्ट में डालेंगे। पहले से डाल देने से क्या होता है ना, ग्रेवी एकदम गाढ़ा हो जाता है, और कढ़ाई का जो तली है ना उसमें चिपकने लगता है, तो वो जल जाता है, तो इसकी वजह से उसको हम लास्ट में डालेंगे, जब चिकन को अच्छे से भून लेंगे तब। फ़िलहाल यहाँ पे चावल हम अच्छे से भून रहे हैं, और यहाँ पे बर्तन भी सारा एक तरफ हम रखते जा रहे हैं, जितना बर्तन है वो सब भी हम वॉश करने के लिए साइड में सब रखते जा रहे हैं। ये सारा काम कर रहे हैं। बस उसके बाद वीडियो भी स्टॉप करने के बाद हम कपड़ा में भी देख रहे हैं, क्योंकि मेरे हस्बैंड आए हैं ना बाहर से, तो कपड़ा ज़्यादा करके उनका हो गया है जमा, तो वो सब कुछ वो हमको दिए हैं, तो हमको उसको भी वॉश करना है। और उसके बाद अभी हमको किताब भी पढ़ना है, ठीक है। हम जाएंगे दुकान भी, हमको दुकान भी जाना है, फिर थोड़ा सा अपना भाई के लिए भी लेके जाएंगे, और मेरा बहन का बेटा भी है वहाँ पे मुदस्सिर, उसको भी थोड़ा सा खिला देंगे, वो भी बच्चा खा लेगा। सुबह से दुकान में रहता है ना, इसी के लिए मन लगा हुआ रहता है ना, बच्चा जाता है तो उसके लिए भी थोड़ा हम लेके चले जाते हैं, थोड़ा सा बच्चा खा लेगा तो थोड़ा उसको अच्छा लगेगा, इसी के लिए बस यही सब चल रहा है। अम्मी से बहुत दिन से बात नहीं हो पाया है मेरा, मेरी अम्मी के लिए आप लोग दुआ करिए। और हम ज़्यादा अम्मी को डिस्टर्ब नहीं करते हैं, बहुत कम, क्योंकि अभी इस वक्त मेरी अम्मी बहुत ज़्यादा टेंशन से गुजर रही हैं, बहुत ज़्यादा। हमको जितना बोलना था, जो बोलना था, सब आप लोग के सामने शेयर किए हैं। नेक्स्ट भी कुछ अगर कभी बोलना होगा तो ज़रूर से ज़रूर बताएंगे आप लोग को। और हमको भी दुआ में याद रखिए, मेरा भाई को, मेरी बहन को, मेरी अम्मी को, सबको। मुहर्रम का चांद है, प्लीज़ दुआ में याद रखिए कि हम लोग के घर में कोई ज़्यादा प्रॉब्लम, मसला हर वक्त आता रहता है। पता नहीं ऐसा कौन है, किसका नज़र इतना गंदा है कि हम लोग समझ लिए हम लोग के साथ कुछ ना कुछ लगा रहता है। मेरे अम्मी के साथ टिल डेट आज भी मेरी अम्मी सुकून से नहीं बैठ पा रही हैं, समझ रहे ना। इसी के लिए आदमी, हिस्सा बकरा बहुत बहुत ही गंदा चीज़ होता है, बहुत गंदा। जितना भी तुम दे दो, जितना भी तुम कर लो, लेकिन बुरा बनोगे। वही मेरी अम्मी के साथ हो रहा है। अच्छा कहीं से नहीं बन सकते हैं, बुरा नज़र में चढ़ी रहती है हर वक्त। अल्लाह पाक बस मेरी अम्मी को सेहत याब रखे और हम लोग के पास रहे। मेरी अम्मी अच्छे से थोड़ा सा खाएं, ज़्यादा खाएं, लेकिन बस घर पे रहें सुकून से बस। और यहाँ पे देखिए मेरा बेड भी पूरा फैला हुआ है, मेरे हस्बैंड भी यहाँ पे रेडी हो गए, उसको भी क्लीन करना है हमको। और यहाँ पे चिकन भी हम अच्छे से भून रहे हैं, ताकि इसको अच्छे से भून लेंगे। और उसके बाद ये जो सारा ड्राई फ्रूट्स हम पेस्ट करके रखे थे ना, उसको भी हमको इसमें मिला लेना है। बहुत ही अच्छा लगता है। अगर फ्रेश क्रीम रहे तो आप वो भी डाल सकते हैं, फ्रेश क्रीम डाल देंगे तो और ज़्यादा टेस्टी बन जाएगा। लेकिन फ्रेश क्रीम मेरे पास है नहीं, चीज़ है तो थोड़ा सा चीज़ हम ग्रेट करके डाल देंगे लास्ट में। अभी इसको पहले हम अच्छे से भून लेंगे। सारा ड्राई फ्रूट्स जो हम डाले हैं ना, उसका पानी थोड़ा सा थिक हो जाए ग्रेवी, तो चावल के साथ खाने में, सलाद के साथ बहुत अच्छा लगता है, बहुत अच्छा।
और ये जो है ना ड्राई फ्रूट्स और पोस्ता दाना, ये हम अगर रहता है मेरे पास तो हम डालते हैं चिकन की ग्रेवी में। तो बस यही है, इसको भून रहे हैं और भूनने के बाद फिर जो मेरा काम है वो भी हम सारा करने के बाद फिर हम जाएंगे इंशाल्लाह दुकान में थोड़ा बैठेंगे, वहाँ पे थोड़ा देर बैठ के टाइम स्पेंड करेंगे, क्या हो रहा है नहीं हो रहा है सब कुछ देखेंगे। क्या करें, लड़की लोग का भी अभी टाइम आया है ना, लड़की लोग को भी तो बैठना ही होगा, अम्मी तो बार बार जा नहीं सकती है। और यहाँ पे चावल भी मेरा रेडी हो गया है, बस चावल के ऊपर हमको थोड़ा सा ये हमको डालना था मीठा अतर और ये जो होता है ना ज़ाफ़रान कलर, वो हमको डालना था ताकि थोड़ा सा अच्छा लगे चावल, बस यही है। और इसको थोड़ी देर के लिए दम कर लेंगे, 2 से 3 मिनट के लिए, बस हो जाएगा मेरा ये खाना रेडी। और फिर ये उसके बाद फिर अभी मेरा जो भी काम है वो हम सब कुछ कर लेंगे। यहाँ पे मेरा चिकन भी रेडी होने वाला है। अब मिलते हैं आप लोग से अगले वीडियो पे। अल्लाह हाफ़िज़।